धूम्रपान करने वाले अधिकतर लोगों को उससे होने वाली खांसी की पहचान होती है। शरीर बताता है कि कुछ गलत है, लेकिन 2 हफ्तों या ज्यादा की खांसी किसी बड़े खतरे का संकेत है। खांसी का इलाज ना करने पर टीबी हो सकता है। धूम्रपान करने वालों को टीबी और उससे मृत्यु होने का खतरा है। आपके धूम्रपान के धुएं से औरों को भी यही खतरे हैं। बीड़ी सिगरेट का हर कश आपको और आपके आसपास के लोगों को टीबी के नजदीक ले आता है। धूम्रपान या तंबाकू का सेवन खतरनाक है और यह मौत का कारण बन सकता है। धूम्रपान से फेफड़ों के कैंसर, ट्यूबरक्लोसिस, हृदय रोग या स्ट्रोक का खतरा बढ़ सकता है और आपके धूम्रपान के धुएं से औरों को भी ऐसी ही बीमारियों का खतरा है। तंबाकू आज ही छोड़ें। मदद के लिए कॉल करें 1800 11 2356।